हेलो नमस्ते प्रणाम, कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके बताइए जरूर। दोस्तों तो गिर गए थे, तो दोस्तों शादी में गए थे तो आ गए, तो वहाँ समय नहीं मिला था वीडियो बनाने के लिए, तो नहीं बना पाए हैं और आए हैं तो यही घर पे बनाए हैं। तो बहुत अच्छा अच्छा बनाए हैं, आप लोग जाइए ब्लॉग देखिए और शॉर्ट देखिए। पियक्कर महाराज सो गए हैं, पीकर क्या होता है ना ना मेरे को अभी अभी थोड़ा देर पहले आए दोस्तों शादी में से। कुत्ता का शादी था। हम लोग सोच रहे हैं कि देखिए क्या बोल रही है, सचमुच मतलब गांव में नहीं लगता है, वही शादी था। तो शायद मैंने भेज रही कैसा 14% चार्ज है। देख देख बाद में मांग ली ब्लॉग बना के डाल मोबाइल देखिए ला परेशान की तरह से। तो लाल साड़ी कैसन लग रहा है हमारा पर तनिक में के बताएं, अच्छा गलत तो मैं ना करें, ठीक है। आ एगो बात अभी हम समझा दे जा रही, देखे के हुई वीडियो तो देखी है 10 गोरा के लेके देखिए कि हाई देखा हाई से बनवली है वैसे बनेली है। देखो समझदार आदमी हो के बुर्बक लोग नहीं बन जाला, सही बात कर रही हो। समझदार हो के लोग नहीं बुर्बक ना बने। देखे के बाद तू खुद जाने तरह कि हम वीडियो बनावैले आदमी के देख ही लगे बनावैले, तो जरा मोबाइल पर जाए ओकरा मन करी तो देख, ना मन करे बना देख, तो का जरूरी बा हाई से देखा हो हाई से देखा, ये गलत बात बा, इसे ना कहे के चाहिए। कोई आदमी की इंसान ना करे के चाहिए। आज हम देख ली है ऐसे हम तरह कह दिया समझ गए। अच्छा मन देखा सब आदमी एक लेखा थोड़ी बा कि हाँ वीडियो लाइक कर दो सब्सक्राइब कर दो ना, जरा मन बा करो, ना मन बा जोर जबरदस्ती नहीं। यही हम समझावे करी कि मन हो तो देखिए, ना मन हो तो ना देखिए, काहे कि एगो हमें वीडियो ना बनावे, बहुत लोग बस वीडियो बनावाले सब आदमी एक लेखन अगर सोच हो जाए, एक लेखन आदमी हो जाए तो केकरो से केकरो बोला चाली होबे न करी, झगड़ा होबे न करी, आ खराब लोग केहू से केहू कहबे न करी, ठीक बा। यही ला कही तो यार गुस्सा ना मनिहा, समझाओ वीडियो ऐसा तू ना काम करिए कि हम तोरा पर गुस्सा हो जाए ना बोली, चाहे तू हमसे बोला, ये अच्छा बात नहीं है, ठीक बा। जाए जाइए खाना बनावे, भोज में के सब्जी और भोज खा के तब ये कहिए जाइए फिर बनाए। शादी में आदमी तो आदमी अच्छा से प्यार से बुलावली तभी ना आदमी जा रहे, न बोला तो कहा है आदमी के क्रम जब वही ला हमारा बहुत आदमी से हमारा गाँव है दूर कि अपना परिवार के शादी में ना अला दूसरा में शादी में यही बतावा लोग। अगर कोनो बोलते ही अच्छा से तब आदमी अच्छा से जाते, न बोलते तो कोनो गीत के पास थोड़ी जा सकल। सबके बात है, व्यवहार है, प्यार है, एगो अलग बात है। आदमी सोचे समझे नहीं तब, अब सोचे ना समझे आदमी सीधे लाठी कपार पर, तो ये कहाँ के अथी रहे कि सोझे लाठी कपार पर। और वही में विशेष बात ना कहम, बहुत लंबा चौड़ा कहानी हमरा अच्छा लगलक है, अगर हमें जाए तो हम पूरा बाले बेटी हमारे बेटा हमारे हस्बैंड हम सब क्यों नहीं रही अकेले ना, सब क्यों नहीं है। बहुत अच्छा से खुशी मंगल से बहुत अच्छा से पूरा नाच प्रोग्राम हंसी मजाक बहुत कुछ मिलक, अग्रवाल में सब चल रही पढ़ाया अच्छा, सबसे अपना से अच्छा पढ़ाया होता है। पढ़ाया जितना अपना मान से नहीं उतना अपन का बनाइए, आप मिला लीजिएगा। ये पढ़ाया आपको बहुत मानेगा, 1 घंटा के लीजिए माने या चाहे 2 घंटा के लिए माने, मान के चलिए चाहे 1 पल के लिए माने, जितना पढ़ाया आपको समझाएगा, पढ़ाया आपको अपना मानेगा, अपना तो देख के मुँह फेर लेगा कि आगे आगे सही बात होता है। देखिए हमारा ब्लॉग से लोग देखते हैं तो बहुत आदमी को दिक्कत होता है कि ऐसे बोल के बनाती है, ऐसे बोल के बनाती है। हम कुछ नहीं, हम रियल बात आप लोग के बीच शेयर करते हैं,
हमारे साथ जो होता है वही बात आप लोग के साथ शेयर करते हैं। तो ज़्यादा तो नहीं अब बोलेंगे, जो बोलेंगे गलती सही उसके लिए सॉरी, सॉरी बोल रहे हैं। और चलिए कोई बात नहीं, मिलते हैं अगला ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।